वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक टू माय चैनल। चलिए शुरू करते हैं। हेलो गाइस, माय नेम इज किट्टू भाई। आज हम लोग खेल रहे हैं फ्री फायर मैक्स। आज हम लोग खेलने वाले हैं बैटल रॉयल। ये देखिए, बैटल रॉयल मैंने मैच किया। चलिए सिंगल खेलते हैं। चलिए शुरू करते हैं गेम। गाइस मुझको तो XM8 की एक स्किन मिली थी गाइस। मैच बहुत धीरे स्टार्ट हो रहा है। मैच के ऊपर स्पॉट हो गाइस। बहुत मजा आ रहा है। ये क्या था यार, जो बॉल से निकला हुआ भाग गया। गाइस नो कर रहा हूँ। जीपुआ पे जीपुआ जीतिया आते ही गाड़ी मिल गई। देखो आपको गाड़ी दिख रही है मैप पे। देखो मैप में जमीन के नीचे गाड़ी है। बंदा उधर बंदा। चल चल चल। एक तू गाड़ी दो चला। गाइस मैं गाड़ी चला के जा रहा हूँ। मैं कहाँ था? रस्ट पे जा रहा हूँ मैं। रस्ट पहले गन सेफ्टी लेके जाऊंगा। बंदा मारो। अरे MP40 हो ब्रो। MP40 ऊपर पड़ जा। मैं से भाग जाता हूं ब्रो यार। चलो ये कौन है? अबे मुझको यहाँ से उतर, मैं कूद जाऊंगा। 3 2 1 गो। ये उधर बंदा क्या गाइस मैं अभी गन तो मिल रहा है गाइस। यहाँ पे उड़ी सुबह में 2 मिनट कोई बंदा नहीं मिल रहा। सब डरते यार मेरे से। भगवान गाइस एक बार सुनो, मैं टॉपअप नहीं करता तो भी पता नहीं मुझको ये कहाँ से आ गया है वैगर। मुझको याद ही नहीं है। बहुत पुरानी आइडिया है। मैं गूगल से किया था इसको। कोई इसको इस आईडी को ले लिया था तो मैं बहुत मेहनत से मतलब मैं सोचा तो वापस आईडी बना दे। वो आईडी से ले गई तो मैं बनाने गया तभी ये दिखा दिया। ये आईडी आ गई मेरी। मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया। अरे यार गाइस प्लेन ड्रॉप। भागो। वो कल वो वहाँ पे कुछ रुको यार। चिप खरीदे। चिप की जरूरत ही नहीं है कोई बंदा है गाइस। स्टेप्स सुनाई दे रहे हैं मुझको। बंदा तो है मेरे। फूड स्टेप्स क्या है मेरे यहाँ।
चलता हूँ आगे, चलता हूँ आगे, चलता हूँ। अरे लॉटरी का ऊपर है ना यार, चढ़ना करना मुश्किल है। एमो उठा लेता हूँ। अरे जाए कैसे रेस्ट मिल गया गाइस। में जाना कैसे है? ओ भाई उधर बंदा है, बंदा है गाइस यार, गाइस ना अरे तो बंदा ना मिल रहा यार सब यार। मैं 27 बंदे बचे हैं यार, बैक से यार पूरे MP40 चेस कर क्या नहीं चल। अरे भगो हेड लगता है इसे थोड़ा सा मेरे से। बंदे नहीं मिल रहे, अब गिर जाते हैं फिर ऊपर आ गए हम। फिर तो करता हूँ इसको गाइस यार, क्या करो पता नहीं यार। मेरी गाड़ी मिल गई वापस से, ये मैं छोड़ गया था इससे। पापा ओके भेज देता हूँ ना, कैंपिंग करता हूँ। गाइस मैं आपको तो छुपने की और रैंक बूस्ट करने की जगह बताता हूँ। रैंक बूस्ट गेम नहीं है तो भी चलो बताता हूँ। इसके ऊपर चढ़ना है। अरे यार मैं चढ़ नहीं पा रहा, मैं बैठ कई बच्चे तो हो गया। ऐसे बात आगे चलो, आगे चलो, आगे चलो। मामा तनी आम रोटी दे तू खा यार गाइस अच्छे से जाऊँ इस पे, समझ नहीं आ रहा यार गाइस। देखो यही है जैसे बंदा आएगा, आप बैठे रहना यहाँ पे। बंदा आया तो छुपने की जगह साइड वाइड सब जगह इधर ठीक है। अरे यहाँ से बंदा नहीं है, तो बंदा है ही नहीं है यहाँ पे। गलत जगह उतर गया यार गाइस मैं यार। बैक ड्रॉप गिरा चलो जाके गाड़ी लेकर यहाँ से निकलते हैं। बंदा नहीं मिल नहीं रहा, मैं किल नुबड़ा अभी जाके बताता हूँ। बंदे मिल जाए गाड़ी फंस। ड्राइविंग नहीं आती मुझको, हट मेरी गाड़ी चली गई। अरे यार वो बंदा, अबे ये टॉप अप वाला बंदा खतरनाक ग्लूअल है देखो। अरे यार ग्लूअल इसका देखो, बस ग्लूअल का यही नहीं है, ये लोग ग्लूअल का इतना खतरनाक। ये शायद बड़ा आदमी है क्योंकि छोटे बच्चे टॉप अप नहीं कर सकते। सुन लो तो आई बड़ा भी गलत आदत हो गई ना। अरे समझ सकते हैं। ये बुरा नहीं होता तो आई ना मैं कि ऐसा बड़ा है पता नहीं कहाँ है, तो थोड़ा नहीं टूट जाता। ज़्यादा लुकपंती कर दिया। वो हो गया जिप लाइन से गया, से मजा आ गया। बोलो सही है, जिप लाइन से गया बंदा। क्या बोलती कंपनी जानता मत खन्ना बंदा है ये, बड़ा बंदा है Double kill. हेड लग दिया। देखिए
इसके स्टीपर अरे भगवान है। क्या कर रही है हम कौन सी देर बाद क्या सामान यार बहुत खतरनाक है इसके पास। क्या मैं ध्यान नहीं दिया, मैं रुक गया। टॉप 10 पे हूँ गाइस। आज के इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय बाय। लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल घंटन ऑल पे जरूर कर दीजिएगा। याद से करिएगा गाइस, मैं अच्छी वीडियो लाता रहता हूँ गाइस। मैं बच्चा हूँ इसलिए मेरी सोचनी अच्छी वीडियो बनती नहीं, तो भी लाइक कर दीजिए, मुझको सपोर्ट करिए कि मैं वीडियो बना सकूँ। ठीक है गाइस, आज के लिए नहीं, तब तक के लिए बाय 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 बाय। अगली वीडियो आएगी CS रैंक पे। चलिए आज के लिए तो बाय बाय गाइस, बाय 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 बाय।